प्रिय श्रद्धालुओं, जय श्री कृष्णा, जय श्री राम, जय श्री राधे राधे, जय श्री महाकाल। इस प्रवचन में आपको श्रवण कराएंगे रामचरितमानस आरण्य कांड की कुछ प्रमुख चौपाइयाँ, उनका मूल पाठ, हिंदी व्याख्या एवं अर्थ सहित। कहत अनुसर कथा अनेका, भक्ति विरत नीत विवेका, वर्षा काल मेघ नभ छाए, गरजत लागत परम सुहाए। लक्ष्मण से अनेक प्रकार की भक्ति, वैराग्य, राजनीति और ज्ञान की कथा कहते हैं। अब वर्षा काल में मेघ आकाश में छा गए, जो गर्जने में परम शोभायमान लगते हैं। लक्ष्मण देखो मोरगण, नाचत बारद पेख, ग्रही बिरत रथ हर्षयुत, विष्णु भक्त कहे देख। रघुनाथ जी बोले, भैया लक्ष्मण देखो, मोरों के समूह बादलों को देखकर नाचते हैं, जैसे विराग से युक्त गृहस्थी विष्णु भक्त को देखकर प्रसन्न होते हैं। इससे नीति, वैराग्य और भक्ति तीनों। घन घमंड नवगर जत घोरा, प्रिया ही न डरपत मन मोरा, दामिनी दमक रहत घन माही, खल की प्रीत यथा थिर नाही। आकाश में बादल बहुत से होकर घोर गर्जना करते हैं। प्रियाहीन होने के कारण मेरा मन डरता है। बिजली चमकती है, बादल में रहती नहीं है, जैसे दुष्टों की प्रीति स्थिर नहीं रहती, यह नीति है। वर्षण जलद भूमि राये, यथा नवय बुध विद्या पाए, बूंद अघात समय गिर कैसे, कल के वचन संत सह जैसे। बादल पृथ्वी के निकट आकर बरसते हैं, पंडित जैसे विद्या को पाकर नम्र हो जाते हैं। बूंदें, वृक्ष, पशु आदि सब सहते हैं, परंतु उनमें अधिक नहीं सहा जाता। पर्वत अनायास सहते हैं। ऐसे ही खलों के वचनों से उनका अंतःकरण बिगड़ जाता है, संतों का नहीं। शुद्ध नदी भर चली उतराई, जस थोड़े खली उतराई, भूमि परत डाबर पानी, जिम जीवन माया लपटानी। छोटी नदी भर के ऐसे वेग से चली, जैसे थोड़े ही दर से दुष्ट उतरा जाते हैं, यह नीति है। कहीं बोराई पाठ है। जल पृथ्वी पर पड़ने से मैला हो जाता है, जैसे जीव में माया लिपट गई कि वह मलिन हो गया। सिमट सिमट जल भरे तलावा, जिम सदगुण सज्जन पै आवा, सरिता जल जल निधमय जाई, कोई जल जिम जेवो हरे पाई। जल सरोवर में सिमट सिमट कर इस प्रकार भरता है, जैसे सुंदर गुण सज्जन के पास आकर इकट्ठे हो जाते हैं, यह नीति है। नदियों का जल सागर में जाकर इस प्रकार इकट्ठा हो जाता है, जिस प्रकार ईश्वर को प्राप्त होकर मन व जीव अचल हो जाता है, यह ज्ञान है। हरित भूम तृण संकुल, समझ पर नहीं पंथ, जिम पाखंड विवादते, लुप्त हो सदग्रंथ। पृथ्वी हरित तृणों से ऐसी आच्छादित हो गई कि मार्ग नहीं विदित होता, जैसे पाखंड विवाद से सदग्रंथ लुप्त हो जाते हैं, यह ज्ञान है। दादुर दुन चौदशा सुहाई, वेद पढ़ाई जन बटु समुदायी, नौ पल्लव भय बिटप अनेका, साधक नस जस मिले विवेका। मेढक चारों दिशाओं में इस प्रकार बोल रहे हैं, जैसे ब्रह्मचारी वेद पढ़ते हैं। अनेक वृक्ष नवीन पत्तों से संपन्न हो गए, जैसे साधकों के मन ज्ञान से सुंदर हो जाते हैं, यह ज्ञान है। अर्क जवास पातबिन वयु, जिम सुराज खल उद्यम गयु, खोजत कतौ मिलय नहीं दूरी, करे क्रोध जम धर्म दूरी। आक जवास सा सूख कर बिना पत्तों के हो गए, जैसे अच्छे राज्य में दुष्टों का कर्तव्य जाता रहता है, यह वैराग्य है। धूल कहीं ढूंढने से नहीं मिलती, जैसे क्रोध से धर्म नहीं रहता। सस संपन्न सोयमय कैसी, उपकारी की संपत्ति जैसी, निस्तम घन खद्योत विराजा, दम्भिन कर दुरा समाजा। खेती से भरी हुई पृथ्वी कैसी शोभित होती है, जैसे परोपकारी की संपत्ति हो। रात्रि में अधिक अंधकार होने से पटवीज ने ऐसे
पटवी जैसे शोभित होते हैं, जैसे मूर्खों में पाखंडी अपना जाल फैलाते हैं। महावृष्टि चल फूट के आरी, जिम स्वतंत्र में बिगड़े नारी। कृषि निरावय चतुर किसाना, जिम बुझ तजय मोह मद नाना। अधिक वर्षा होने से क्यारियां फूटकर बह चली, जैसे स्वतंत्रता जो इच्छा है सो करने से स्त्री बिगड़ जाती है। चतुर किसान खेतियों को निराकर अर्थात अनाज में से घास को निकालकर शुद्ध करते हैं। जिस प्रकार महात्मा मोह मद मान त्याग कर अपने को शुद्ध करते हैं। देखिए चक्रवाक खग नाही, कले पाए जिम धर्म पर आई। सर्वर सह नहीं तल जामा, संत दय जस उपज न गाओ। वर्षा ऋतु में चक्रवाक इस प्रकार दिखाई नहीं देते, जैसे कलयुग को पाकर वर्णाश्रम धर्म नहीं दिखाई देते। ऊपर में बरसने से तृण मात्र तक नहीं जमा, जैसे संत के हृदय में कामना नहीं उपजती। यह नीति है। विविध जंतु संकुल में विराजा, बड़े प्रजा जिम पाए सुराजा। जह तह पथिक रहे थक माना, जीव इंद्रियगण उपज ज्ञाना। अनेक जंतुओं से संयुक्त पृथ्वी ऐसे शोभित हो गई, जैसे स्वराज से प्रजा बढ़ती। यह नीति है, जहाँ तहाँ अनेक पथिक वर्षा के कारण हमारे बंद हमें जाने से थक कर बैठ रहे, जैसे ज्ञान उपजने से इंद्रियां स्थिर हो जाती। कबों प्रबल चल मरो मारुत, जयतय मेघ बिलाए। जिम कुपूत के उपजे कभी ऐसी तीक्ष्ण पवन चलती है कि जहां तहां सब मेघ बिला जाते हैं, जैसे कुपुत्र के उत्पन्न होने पर कुल के सर्व धर्म नष्ट हो जाते हैं। कबहु दिवस में निवृतम, कबहु प्रकट पतंग। उपजय विनिशय ज्ञान, जिम पाए सुसंग कुसंग। कभी तो दिन में बड़ा अंधकार हो जाता है, कभी सूर्य निकल आता है तो उजीला हो जाता है। जैसे कुसंगत करने से ज्ञान का नाश हो जाता है और सुसंगति से ज्ञान की प्राप्ति होती है। वर्षा विगत शरद ऋतु आई, देखूं लक्ष्मण परम सुहाई। फूले कांस सकल में छाई, जन वर्षा कृत प्रगट बढ़ाई। हे लक्ष्मण देखो, अब वर्षा बीत गई, शरद ऋतु आ गई, यह परम शोभायमान है। इस कारण इसमें जानकी जी के पूजने का उद्योग हुआ। सब पृथ्वी में घास फूलकर छा रहे हैं, मानो वर्षा बहुत से मानो वर्षा ऋतु ने बुढ़ापा प्रकट किया। उदित अगस्त पंथ जल शोभा, उदित अगस्त पंथ जल सोखा। जिम लोभ सोख संतोषा, शरता सर निर्मल जल शोभा। संत दय जस गत मन हुआ। अगस्त तारे ने उदय होकर मार्ग का जल सूखना प्रारंभ कर दिया, जैसे संतोष से लोभ सूख जाता है। नदी सरोवरों का जल निर्मल हो शोभित होता है, जिस प्रकार मोह मद रहित संतों का मन होता है। रस रस सुख रस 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 सुख सरत सर पानी। ममता त्याग कर है जिम ज्ञानी। जान शरद ऋतु खंजन आए, पाए समय जिम सुकृत सुहाए। शनई शनई सरोवर आदि का जल घट जाता है, जैसे ज्ञानी शनई शनई ममता त्यागते हैं। शरद ऋतु को जानकर खंजन आ गए, जैसे समय पाकर पूर्ण होते हैं। खंजन के वर्षा ऋतु में पंख सिर में निकलता है, जिससे वे अदृष्ट हो जाते हैं।
शरद में उनके गिर जाने से दृष्टि आते हैं, जो उस पंख को मुख में धरे वह भी अदृष्ट। पंख न रेणु सोए अस धरणी, नीत नृपण नृप की जस करणी, खल संपूज कल भय मीना, अवध कुटुंबी जन धनीना। कीच नहीं है पृथ्वी दूर से ऐसी शोभित है जैसे नीतिमान राजा की करणी,